चलो भाई। हट साला, तुमको बोले थे बाइक लेकर आओ तो तुम खांसते कूदते आ रहे हो। आज रोज डे आप गर्लफ्रेंड के पास कैसे जाएंगे? अबे तू टेंशन मत ले, मेरे पास जाने का जुगाड़ है। कौन सा जुगाड़ है बे? ये वाला जुगाड़ है। साले तू बैठो ऊपर। तो गड़बड़ है दया। हैप्पी रोज डे बेबी। थैंक यू बेबी। चुप रहो, भैया अंदर हैं। और अभी तो रुको। कौन है रे? अबे साले